मौसम चेंज होने की वजह से या किसी दूसरे रीज़न की वजह से हमें खांसी की समस्या होती है। खांसी को कफ बोलते हैं और खांसी की समस्या मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है। इसमें एक खांसी होती है ड्राई कफ और दूसरी होती है वेट कफ। ड्राई कफ के बारे में अगर बात करें तो इसका मतलब होता है एक ऐसी खांसी जिसके अंदर में म्यूकस यानी बलगम नहीं आता, नहीं सूखी खांसी, और दूसरी बलगम या म्यूकस के साथ में आने वाली खांसी जिसको हम लोग गीली खांसी बोलते हैं। और इसको ठीक करने के लिए हम लोग मेनली सिरप का यूज़ करते हैं। यानी खांसी के लिए वैसे टैबलेट्स भी आती हैं, लेकिन मेनली हम लोग सिरप यूज़ करते हैं। सिरप यूज़ करने में सबसे बड़ी समस्या होती है कि मान लीजिए अगर पेशेंट को शुगर है यानी डायबिटीज़ है, तो उसे सिरप कैसे दें, क्योंकि सिरप के अंदर में चीनी होती है। तो मार्केट में ऐसे बहुत सारे प्रकार के शुगर फ्री सिरप आते हैं जिसको आप डायबिटीज़ मरीज में यूज़ कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज राय और स्वागत है आपका फार्मा हर्ट्स में। और आज के वीडियो में मैं एक ऐसे ही सिरप का रिव्यू करने वाला हूं जो आप डायबिटीज़ के मरीज को भी दे सकते हैं और बेड कफ के लिए बहुत अच्छा सिरप है। यानी पेशेंट्स के अगर रिव्यू लिए जाएं तो ये सिरप बहुत अच्छा काम करता है अगर इसे सही तरीके से यूज़ किया जाए। एक्चुअली दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एस्कॉरिल एसएफ सिरप के बारे में जो मार्केट में ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा आता है। दोस्तों, अगर इस सिरप के बारे में मैं थोड़ा सा बात बताऊं कि इसके बारे में हम लोग क्या क्या बात करने वाले हैं, तो इसमें हम लोग इसके इंग्रेडिएंट देखेंगे, इसके काम करने के तरीके के बारे में बात करेंगे और ये एज अ एक्सपेक्टोरेंट कैसे काम करता है ये भी देखेंगे, इसके साइड इफेक्ट और इसकी डोज के बारे में बात करेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले दोस्तों, अगर इसकी प्राइस के बारे में बात करें तो इसकी 100 ml की जो बॉटल होती है वो करीब 120 से 135 रुपए के बीच में आती है। इसकी जो प्रिंटिंग प्राइस है वो मतलब इसका जो इस पे 135 रुपए इसकी एमआरपी है। बाकी आपको मार्केट में जैसे भी आपको मिल जाए, थोड़ी बहुत छूट करने के बाद आपको 110-120 रुपए की मिल जाएगी। अब अगर बात करें इसके इंग्रेडिएंट के बारे में, यानी इसमें क्या क्या चीज़ें मिलाई गई हैं, तो दोस्तों इसमें 3 चीज़ें मिलाई जाती हैं। इसमें पहली चीज़ है गुआइफेंसिन, दूसरी है टर्ब्यूटलिन और तीसरी है ब्रोमहेक्सिन। इसमें ग्वाइफेंसिन के बारे में अगर मैं बात करूं तो ये एज अ एक्सपेक्टोरेंट काम करता है। एक्सपेक्टोरेंट का मतलब होता है ऐसी चीज़ जो आपके बलगम की जो स्टिकीनेस होती है उसको कम कर देती है और कम करने के बाद उसे बाहर की तरफ धकेलती है, यानी अंदर से वो चीज़ बाहर आती है। यानी डायरेक्टली अगर मैं बात करूं तो बलगम को बाहर लाने की जो प्रक्रिया होती है वो एक्सपेक्टोरेंट के द्वारा होती है। उसे बाहर निकालने का काम एक्सपेक्टोरेंट के द्वारा होता है। इसमें दूसरी चीज़ होती है टर्ब्यूटलिन। और टर्ब्यूटलिन क्या है, तो ये एक प्रकार का जो टर्ब्यूटलिन होता है वो ब्रोंकोडायलेटर होता है। ब्रोंकोडायलेटर का मतलब जो ब्रोंकाइज होती हैं, यानी जो आपकी बेंड पाइप होती है गले में, उसको फैला देती है ताकि हवा ज़्यादातर अंदर जा पाए और जो बलगम है वो आसानी से बाहर आ पाए। ठीक है, तो ये ब्रोंकोडायलेटर की तरह काम करती है। इसमें तीसरी चीज़ जो होती है वो है ब्रोमहेक्सिन। ब्रोमहेक्सिन एक प्रकार का म्यूकोलाइटिक होता है। म्यूकोलाइटिक का मतलब जो म्यूकस को मारता है, म्यूकस को लूज करता है और इसे थिन करता है, पतला करता है, ताकि बलगम यानी म्यूकस जो है वो आसानी से बाहर आ जाए। इस वजह से दोस्तों इसमें तीनों चीज़ें मिली हैं। तो एस्कॉरिल एसएफ सिरप हम लोग वेट कफ में यूज़ कर सकते हैं, गीली खांसी में यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका अगर हम यूज़ की बात करें कि ये एस्कॉरिल एसएफ सिरप किन किन चीज़ों में यूज़ होता है, तो मेनली हम इसे ऐसी कफ में यूज़ करते हैं जिसमें म्यूकस आता है, यानी कफ विद म्यूकस में यूज़ करते हैं, यानी कि इसे हम लोग वेट कफ में यानी कि गीली खांसी में। इसके अलावा बहुत ज़्यादा स्नीजिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा छींकें आ रही है, तब भी इसको यूज़ किया जा सकता है। एलर्जी की शिकायत है, रनी नोज़ है, रनी आइज़ है, आंखों से पानी आ रहा है, इन सब कंडीशन में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा इसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं इचिंग की कंडीशन में, यानी कि अगर आपको इचिंग आ रही है, बॉडी में इचिंग हो रही है, गले में आपको खराश हो रही है, तो उन सभी कंडीशन में एस्कॉरिल एसएफ सिरप आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगर डोज की हम बात करें कि इस सिरप को कितना लेना होता है, तो आप 10-10 ml सुबह और शाम इसे यूज़ कर सकते हैं। खाने के बाद आप चाहे यूज़ कर सकते हैं या बिना खाने के भी यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाँ, लेकिन आपको सुबह 10 ml और शाम को 10 ml लेना है। और इसको लेने के बाद आपको जस्ट पानी नहीं लेना है, क्योंकि एक प्रकार का एक्सपेक्टोरेंट होता है और इस वजह से आपको जस्ट पानी नहीं लेना है, आप थोड़ी देर बाद पानी पी सकते हैं। दोस्तों हर मेडिसिन की तरह इसका भी कुछ साइड इफेक्ट होता है। जैसे अगर आप रेगुलर बहुत दिन तक यूज़ करते हैं तो आपको नोजिया, वोमिटिंग, पेट में दर्द की शिकायत, चक्कर आना, ये जो छोटी मोटी समस्याएं हैं ये आपको देखने को मिल सकती है। डायरिया की शिकायत भी हो सकती है, यानी पेट से संबंधित आपको कई समस्याएं हो सकती हैं, लेकिन तब होंगी जब आप बहुत दिन तक, आप महीने भर यूज़ करेंगे, तब जाके इसके साइड इफेक्ट पड़ता है। बाकी कुछ लोगों में एलर्जी होती है तो उनमें तुरंत उसका असर दिखाई पड़ता है। तो अगर आपको कुछ भी अनकन्वीनियंट लगता है तो आप इसका यूज़ बंद करें और अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलें। वैसे भी दोस्तों कोई भी दवा लेने से पहले आपको डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, आप अपना चेकअप कराएं, उसके बाद ही मेडिसिन लें,
क्योंकि खुद से मेडिसिन लेना आपके लिए खतरनाक हो सकता है, आपकी हेल्थ के लिए खतरनाक हो सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने बात किया एस्कॉरिल सिरप के बारे में। वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के पास जरूर शेयर करिएगा। दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं और आप हमारे हेल्थ मुखिया चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।